नमस्कार दोस्तों। आज की क्लास में हम देखेंगे, एक्चुअली देखेंगे नहीं, सुनेंगे। जो हमारी पिछली क्लास वीडियो थी वो लंग ऑस्कल्टेशन के बारे में थी, जिसमें हमने देखा था कि लंग कैसे ऑस्कल्टेट करना है, क्या उसका सिग्निफिकेंस है। तो आज के इस क्लास में या वीडियो में हम एक्चुअली में वो सैंपल ऑडियो सुनेंगे कि एक्चुअली वो लंग साउंड सुनाई कैसे देते हैं। नॉर्मल साउंड है, पहला ट्रेकियल साउंड, दूसरा ब्रोंकियल साउंड, तीसरा वेसिकुलर साउंड, या एबनॉर्मल साउंड है जैसे रोंकाई या फिर वीस या क्रैप्स या स्ट्रिडोर या प्लूरल रब। ये सारे साउंड का सैंपल ऑडियो आज हम अपने इस वीडियो में सुनेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आप हेडफोन कनेक्ट कर लें, जिससे भी आप लंग साउंड का ऑडियो अच्छे से सुन सकें। तो सबसे पहले आपको अभी जो सुनाई देगा वो है नॉर्मल ट्रैकियल लंग साउंड। अब आपको सुनाई देगा नॉर्मल ब्रोंकियल लंग साउंड। अब आपको सुनाई देगा नॉर्मल वेसिकुलर लंग साउंड। अभी तक हमने सुने नॉर्मल लंग साउंड, अब हम आगे सुनेंगे एबनॉर्मल लंग साउंड। इसमें सबसे पहले सुनेंगे रोंकाई और वीज। रोंकाई और वीज में सिर्फ पिच का डिफरेंस है। रोंकाई लो पिच होता है और वीज हाई पिच होता है। तो अभी जो आप साउंड सुनेंगे सबसे पहले वो है रोंकाई। अब आप आगे सुनेंगे वीज। अब आप आगे सुनेंगे क्रैप साउंड। अब आप सुनेंगे स्टिडोर साउंड। अब आप आगे सुनेंगे प्लूरल रब साउंड।